बैलेंस पॉइंट होता है जहाँ पे अभी व्हीली हम लोगों ने मिलके उठाई है, तो एक जगह ऐसी बैलेंस पॉइंट भी होता है जहाँ पे व्हीली बहुत स्लो रहती है। तो इसकी बॉडी का देखो, सामने देख हैंडल पे, अब ये तेरा बैलेंस पॉइंट है, इस साइड पे रखना तो कम से कम एक्सीलेटर, कम से कम ब्रेक लेने पड़ेंगे। और इससे हल्का भी ऊपर नीचे होगा ना तो आगे पीछे इस साइड से तो या तो बाइक पीछे जाएगी या बाइक आगे रहेगी। तेरे को ये बैलेंस पॉइंट अचीव करना है अपना, यहाँ तक लानी। सामने भी एक विजन रख ले, तेरे फोरहेड के सामने की होगी, आंखों के सामने बिल्कुल की, ये तेरा तेरे को बैलेंस लेके आएगा। ठीक है, इस बैलेंस पर रखना है हमेशा। एक सेकंड मेरा